बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। इसीलिए कहा जाता है कि इंजन ऑयल हमेशा वक्त पर तब्दील करवाएं। ये एक इंजन जो है इस वक्त हमने डिसअसेंबल किया हुआ है। इस बाइक में जो प्रॉब्लम आया है वो सिर्फ़ और सिर्फ ऑयल वक्त पर तब्दील ना करवाने की वजह से आया। अब एक प्रॉब्लम की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो ख़राब हो जाती हैं और जिसकी वजह से आपका काफ़ी सारा नुकसान हो जाता है और ख़र्चा भी आपको ज़्यादा करना पड़ता है। जैसा कि इस इंजन के अंदर ये एक बैरिंग है 6001 नंबर का। इस बैरिंग के अंदर ये जो प्ले आपको नज़र आ रही है ये फ्री प्ले बेसिकली यहाँ पे मेन शाफ्ट लगी होती है और उस मेन शाफ्ट के अंदर बहुत ज़्यादा ये फ्री प्ले जो है वो पैदा हो गई थी। अब वो मेन शाफ्ट में फ्री प्ले होने की वजह से गेयर में आवाज़ पैदा हो गई थी, जिसकी वजह से हमें इंजन जो है वो खोलना पड़ा। अब जब गेयर में आवाज़ पैदा हो जाए, बेसिकली ये मेन शाफ्ट है, तो जब गेयर में आवाज़ पैदा हो जाए तो आपको चलाने का दिल भी नहीं करता। अब इस मेन शाफ्ट के ये जो ड्राइवर्स हैं ये काफ़ी सारे डैमेज हो चुके हैं। इसकी तकरीबन ये सारे ड्राइवर्स आपको नज़र आ रहे होंगे गेयर वाले, ये सारे ख़राब हो चुके हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ अब बैरिंग ख़राब होने की जो वजह है वो सिर्फ़ और सिर्फ कस्टमर का ये कहना है कि मुझे ऑयल तब्दील करवाना याद नहीं रहा, जिसकी वजह से ये सारा प्रॉब्लम आया है। उसके अलावा ये है शिफ्ट फोर्क। अब ये जो शिफ्ट फोर्क है आप इसको भी अगर गौर से देखें तो ये भी बिल्कुल घिस चुका है। इसकी वजह से भी गेयर जो है वो प्रॉब्लम करते हैं और नॉइस प्रॉब्लम जो है वो भी हो जाता है। अब अगर जो ये बैरिंग वक्त पर तब्दील ना करवाया जाता तो गेयर ट्रांसमिशन भी रिप्लेस करवाना पड़ता, ये सारे शिफ्ट फोर्क भी तब्दील करवाने पड़ते और प्लस जब इंजन खुलता है और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चेंज करनी पड़ती हैं और जिससे आपका नुकसान जो है वो काफ़ी सारा हो जाता है। अब इस बैरिंग को हमने निकालना है। अब बैरिंग के अंदर फ्री प्ले बहुत ज़्यादा है, हो सकता है हमें वेल्डिंग करना पड़े, लेकिन बगैर वेल्डिंग के एक बार हम ट्राई करते हैं, हो सकता है ये निकल भी जाए। इसके अंदर हमने ये एक्सल लगाया है, अब ट्राई करते हैं इसको निकालने की। अभी हमने इसको वेल्डिंग किया है। वेल्डिंग होने से दो फ़ायदे हुए, एक तो ये गर्म हो गया, गर्म होने से निकलना जो है वो बैरिंग आसान हो जाता है और सेकेंडली वेल्डिंग के बगैर निकालना इसको थोड़ा मुश्किल था। हमने इसको वेल्डिंग करके निकाल लिया, इजीली निकल चुका है। अब इस जगह को सारे को अच्छे से पेट्रोल से हमने वॉश कर लेना है। बेसिकली हमने इस इंजन के सारे बैरिंग जो हैं वो रिप्लेस करने हैं, क्योंकि जब हम इस बैरिंग को वॉश कर रहे हैं तो डेफिनेटली कचरा जो है दूसरे बैरिंग में भी जा सकता है, लेकिन वो इसलिए अभी हम वीडियो बना रहे हैं, लेकिन हमने इसके बैरिंग जो हैं वो सारे ही रिप्लेस करने हैं। अभी हम जो बैरिंग यूज़ करने लगे हैं वो क्रॉनलिफान कंपनी का है, 6001 नंबर का बैरिंग है। अब इंजन के अंदर जो भी बैरिंग फ़िट किया जाता है इसको ऐसे ही फ़िट नहीं किया जा सकता, इसकी सीलें जो हैं वो निकाल के फ़िट करना चाहिए। इसकी सीलें निकालने से फ़ायदा ये होगा कि इस बैरिंग की जो लाइफ है वो बढ़ जाएगी और इस बैरिंग के अंदर हमेशा लुब्रिकेशन रहेगी। अगर आप ऑयल वक्त पे तब्दील करवाते रहेंगे तो लुब्रिकेशन रहेगी, अदरवाइज़ जो है वो लुब्रिकेशन ख़त्म हो जाएगी। अब इस बैरिंग को यहाँ पे फिक्स कर देना है और फिटिंग का जो तरीक़ेकार है, आपने ये जो बैर वाली कोन है इस पर रख के ही पंचिंग करनी है, अंदर वाली कोन पे रख के पंचिंग नहीं करनी, उससे बैरिंग जो है वो डैमेज होने के चांस होते हैं। उसके लिए कोई भी ऐसी चीज़ आपने यूज़ कर लेनी है जो कि बैर वाली कोन पे है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।